बसमरिम नहमदूनसल रसूल करीम अकम्म प्यारे दोस्तों मेरा नाम मोहम्मद असानल सज्जाद है और ये वीडियो जो आप देख रहे हैं ये मेरी पिछली वीडियो ही की वजाहत में है काफ़ी लोगों ने पिछली वीडियो पर यह नुकतः उठाया था कि उसमें मकामात की निशानदेही नहीं की गई और इसके अलावा बहुत से लोगों को नक्शों की बुनियादी मालूमात से नावाफियत की वजह से सिमतों का भी अंदाज़ा नहीं था कि कौन सी सिमत किस तरफ़ है लिहाजा ये छोटी सी वीडियो सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है जबकि वो लोग जिन्हें पिछली वीडियो मुकम्मल तौर पर बिला किसी परेशानी के समझ आ गई थी वो इस वीडियो को नज़रअंदाज कर सकते हैं क्योंकि ये वीडियो पिछली वीडियो का दूसरा हिस्सा नहीं है दूसरा हिस्सा इन जल्द मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा तो आइए दोस्तों सबसे पहले हम सिमतों के बारे में जान लेते हैं जैसा कि आप इस शक्ल में देख सकते हैं कि शुमाल ऊपर की तरफ है और जुनूब शुमाल की ज़िद होता है लिहाजा जनूब इस नक्शे में नीचे की तरफ होगा इसी तरह अगर शुमाल की तरफ रुख करें तो मशरक सीधे हाथ पर होती है जबकि मगरब उल्टे हाथ पर दोस्तों शुमाल की समत बुनियादी समत है और नक्शे में अमूमी तौर पर यह बात तयशुदा होती है कि शुमाल का रुख ऊपर की तरफ होता है और अगर ऐसा ना हो तो फिर समतों का तयन करना ज़रूरी और लाजम समझा जाता है इंतहाई माजरत के साथ ये अर्ज़ कर दूँ कि चूंकि मुझे अभी तक वीडियो एडिटिंग में महारत हासिल नहीं है इसलिए भी मैं ये सब कुछ पिछली वीडियो में नहीं कर सका और अभी सिर्फ ये नक्शा तैयार करके इसी पर समझाने में इतफ़ा कर रहा हूँ इन शाह वक्त के साथ साथ जरूर आपको इसमें बेहतरी नज़र आएगी अब आप इस नक्शे में देख सकते हैं जैसा कि लिखा हुआ भी है यह बहरलकाहल है जिसका जिक्र पहले नहीं हुआ था इसे अंग्रेज़ी में पैसिफिक ओशन कहते हैं ये बाहर रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा है इसी तरह ये बहर हिंद है और ये बहरा ओकेूस है जिसे अंग्रेज़ी में अटलांटिक ओशन कहते हैं इसके अलावा ये पुरानी दुनिया के तीन ब्र आजम हैं एशिया अफ्रीका और यूरोप और ये इन तीनों ब्रज़मों के वस्त में जजीरा अरब है जजीरा अरब के मशरक़ में ये बहरा अरब है जैसा कि पिछली वीडियो में बताया था और ये इसके शुमाल मगरब में बहरा रूम है दोस्तों अगरच एशिया और यूरोप अलग अलग ब्रज़म कहलाते हैं लेकिन दरहीकत ये खुशकी का एक ही बड़ा टुकड़ा है और इनकी आपस की सरहद शुमाल में कोहे औराल जबकि जनूब में कोहे कफकास के पहाड़ी सिलसिले हैं अब आते हैं ज़ज़ीरा अरब और इसके अतराफ़ की खलीजों की तरफ ये खलीज फ़ारस और खलीजे ओमान हैं और ये इनको मिलाने वाली आबनाए हरमुस जिसकी वजाहत पिछली वीडियो में हो चुकी है और उस वीडियो का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रप्शन में भी मौजूद है इसके बाद ये यलीज अदन और बहर कल्सम है और ये इनको मिलाने वाली आबनाए बाबुल मंदप है इसी तरह ये बहर कल्जम से निकलने वाली दो खलीजें हैं जिनके नाम खलीज उकबा और खलीज सोईज़ हैं खलीज सोईज़ के सिरे पर यह मिस्र का शहर सोइज़ है जहाँ से नहर सोइ भी शुरू होती है तो मिस्र ही के दूसरे शहर पोर्ट सईद के मकाम पर बहरा रूम से जा मिलती है और यही बहरा रूम आबनाए जबल तारक के मकाम पर बहरे अकीनूज से मिल जाता है दोस्तों अब नए जबलो तारक की वजह तस्मिया इसके साहिल पर मौजूद एक चटान नुमा पहाड़ी है जिसे जबलोत तारक के नाम से जाना जाता है और जिसकी बिगड़ी हुई शक्ल लातीनी जबानों में जबरॉल्टर है इस तस्वीर में आप जबराल्टर या जबलोतारक के इलाक़े को देख भी सकते हैं और ये बात जानकर शायद आपको हैरानी हो कि यह इलाका स्पेन के मुल्क में नहीं आता बल्कि बरतानिया के मुल्क में आता है और वही इस इलाके पर सत्रह सौ चार से काबिज़ है इसके साथ ही दोस्तों मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो वजीद वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें इंशाल्लाह जल्द अगली वीडियो में हाजिर होंगे अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकू